Remix पहाड़पुर से अब हमारी बारी है। तूने अपनी सारी कलाबाजी दिखा ली। बहुत घमंड है ना तुझे, तो लो सुनो क्वालिटी। জানি না কোথায় আছো তুমি কত দূরে আমার মনের কথা যায় ভেসে সুরে যদি পারো সামনে এসো কাছে এসে ভালোবাসো एक बात सुन लो मेरे दुश्मनों, मैं हूँ रेहना साउंड प्रेजेंट बासुलडांगा एरिया से किसी की मेहरबानी से नहीं बना हूँ, अपनी औकात से बना हूँ। इसलिए मुझसे लड़ने के लिए दम औकात रखना चाहिए। तो आ जाओ मेरे बेस के सामने।